लो दोस्तों, तो आज देखो, आज है हमारे पास बहुत सारे टॉयज। ये देखो कितने सारे टॉयज हैं, कितने जंगली जीव, कितने पानी वाले जीव हैं, कार, मोटरसाइकिल, हेलीकॉप्टर, सब कुछ है हमारे पास। आज हम इन सब की टक्कर कराने वाले हैं। इस टक्कर में हम लोग देखेंगे कि कौन सा जीव ताकतवर है, कौन सी गाड़ी ताकतवर है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ये देखो, सबसे पहले सारे टॉयज कैसे लाइन बना के खड़े हुए हैं। ये देखो कितने कलरफुल टॉयज हैं भाई, ग्रीन, ब्लू, पिंक कलर के। उधर भी देखो भाई कितने एनिमल्स खड़े हुए हैं। ये गाड़ियां सीधे जाकर उनसे टकराएंगी तो देखेंगे गाड़ी टूटती है या फिर एनिमल टॉय को कुछ होता है। ये देखो गाड़ी को हमने बैक के इसकी रेस कर दी। चल भी गाड़ी, चल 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 चल। ये और यार एलिफेंट को तो हिला ही दिया गाड़ी ने। ये देखो भाई, तो चलो एक और बार ट्राई करके देखते हैं। ये देखो जी, और यार बाप रे बाप, एक बार जी। कितने बार मारने पर भी गाड़ी को कुछ नहीं हुआ, पर एलिफेंट जरूर पीछे जा रहा है। ये ले एलिफेंट, ये ले एलिफेंट, चल पीछे हट। और यार देखो, बाप रे बाप, गाड़ी तो किधर उठ गई थी भाई। ये देखो, नेक्स्ट हमारी टॉय कार हमारे पास आ चुकी है। अब इसे ड्राइव करके देखते हैं ये कितना नुकसान कर पाती है, कितनी ताकतवर है। तो चलो गाड़ी। और यार चल रही गाड़ी। ये कार तो इतनी ज्यादा ताकतवर नहीं है भाई, लेकिन देखो फिर भी इसने 2 एनिमल्स को कितना साइड पे कर दिया। चलो इस गाड़ी को और इस टॉय को पीछे रख देते हैं। तो चलिए इसके बाद नए टॉयज की तरफ बढ़ते हैं। ये देखो ग्रीन कार, ग्रीन कार है अब हमारे पास। ये कार की ताकत देखते हैं, ये कितनी ताकतवर है। ये देखो उसकी रेस की रेस की रेस रेस रेस। ये देखो, चल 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 यार केकड़ा देखो भाई कितना मजबूत है। गाड़ी उस पे बार बार जाकर टकरा रही है, लेकिन केकड़ा तो इधर से उधर भी नहीं हो रहा। गाड़ी की रेस देखो कितनी बाकी पड़ी हुई थी। अब हम लोग इस केकड़े को और इस गाड़ी को यहाँ पे रख देते हैं। ये दोनों हार गए। अब देखते हैं अब हम कौन सा टॉय लें। ये देखो ये देखो ये देखो, ऑरेंज वाला बाइक। अब इसे ट्राई करके देखते हैं ये कितना नुकसान कर पाता है। ये हमने सामने करके रख दिए हैं। चलिए चल बे ऑरेंज वाली बाइक, हो जाए इसकी रेस। ये तो भाई पैसे लग रहा है, ये वाला बाइक तो पूरा सो ही रहा था। देखो कितना सुस्त है, कैसे कैसे इससे तो कुछ भी नहीं हो रहा। चल भाई बाइक, तू तो फेल हो गया, उधर बैठ जा चुपचाप। अब इस टाइगर से टकराया था, ये टाइगर भी वहां पे रख देते हैं। अब देखते हैं अब कौन आएगा भाई। अब ये देखो व्हाइट बाइक, व्हाइट कलर का बाइक। ये अब इसे करके देखते हैं। चल भाई बाइक, हो जा स्टार्ट। अरे यार बाप रे बाप, एक बार टकराया, दूसरी बार टकराया यार वाह। और यार ये देखो डायनासोर गिरा दिया इस बाइक ने तो। सॉरी सॉरी भाई, ये तो टाइगर है, टाइगर, डायनासोर नहीं है। वाह, इसके बाद और कोई टॉय देखते हैं। कौन से कौन से कौन से कौन से टॉय को। ये देखो ऑरेंज कलर की गाड़ी, वाह कितनी सुंदर है। अब इसकी ताकत चेक करते हैं। चल भी गाड़ी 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 गाड़ी। ये और यार ये तो टकरा के भाई उन पीछे वाले टॉयज के साथ जा टकराई। अरे यार इसके साथ टकराई थी, इसे हम लोग पीछे रख दे। चल भी तू भी फेल ही है कार। फेल कार को हमने पीछे रख दिया। अब और देखते हैं कौन सा टॉय आएगा और कितनी ताकत होगी उसमें। तो चलिए ये देखो हमारे पास ब्लू कलर का हेलीकॉप्टर है। अब हेलीकॉप्टर से ट्राई करके देखते हैं। चलो तो शुरू कर दे। ये देखो रेस की हमने। चलो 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 ये नहीं भाई, केकड़ा बहुत ही ज्यादा मजबूत है, हेलीकॉप्टर का भी कुछ नहीं बन रहा है इसके सामने। तो ये देखो हेलीकॉप्टर का तो देखो कितना नुकसान हो गया, लेकिन केकड़े को कुछ नहीं हुआ भाई। पर यार ब्लू कलर का हेलीकॉप्टर फेल। चलो भाई फेल लोग पीछे बैठ जाओ।
इसके बाद देखते हैं। ये देखो पिंक कलर का हेलीकॉप्टर। वाह, चल भाई पिंक कलर के हेलीकॉप्टर अब तू दिखा अपना कमाल। ये देखो अरे यार बाप रे बाप, ये देखो सभी को क्रॉस करके देखो लास्ट में जो उठ खड़े थे उसके पास जा पहुंचा और उसे देखो कितनी जोर से इसने फेंक दिया है। वाह, ये देखो भाई कितना इसमें ताकत थी पिंक कलर के हेलीकॉप्टर में। मुझे तो बहुत अच्छा लगा भाई, कितना ताकतवर था। ये देखो ये है हमारा पिंक कलर का हेलीकॉप्टर, एक मजबूत हेलीकॉप्टर। फिर से ट्राई करके देखते हैं अब कौन सा नुकसान कर सकता है। चल भाई चल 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 चल। ये देखो भाई एक बार फिर से जाके उस गाड़ी के साथ टकरा गया है। अरे यार ये अब इसके पास जा, ये इसे हम लोग वहां पे रख देते हैं भाई। अब देखो हमारे पास है ग्रीन वाला बाइक, इसकी ताकत चेक करते हैं कितना ताकतवर है। अरे यार चल भाई चल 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 चल। ये तो लगता भाई सो रहा था। चल भाई तू तो हाई फेल निकम्मा एक नंबर का, बैठ जा वहां पे, तो इससे कोई काम नहीं होगा। ये देखो ये ग्रीन वाला बाइक सबसे बेकार निकला। एक और ग्रीन वाला बाइक। वाह, इसके टायर्स देखो भाई पिंक कलर के। वाह, अब इसे ट्राई करते हैं। चल भी हो जा रहे। टक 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 टक। अरे यार बाइक पता नहीं नकम्मे क्यों है, बाइक की तो कोई पावर ही नहीं है, कुछ भी नहीं होता बाइक से। तो ये देखो किधर से किधर जा रहा है। चल भाई बाइक तू भी फेल हो चुका है, अब वहां पे लग जा चुपचाप पीछे। चल बे डायनासोर तू भी इसका भाई है, तू भी इसके पीछे साथ साथ जा। चल उधर बैठ। अब देखते हैं अब हमारे पास कौन सा टॉय बचा। ये देखो येलो कलर का हेलीकॉप्टर। अब हम येलो कलर के हेलीकॉप्टर से ट्राई करेंगे क्या होता है। ये देखो टक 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 रेस करते इसकी यार। अरे यार बाप रे बाप, 2-3 चीजों टकराया है ये वाला हेलीकॉप्टर। तो तू भी वहां पे बैठ जा पे, लेकिन कोई भी इस हेलीकॉप्टर से नहीं गिरा है। सारे के सारे टॉयज ये देखो हमने ट्राई कर दिए। ये देखो कितने सुंदर लग रहे हैं। आखिरकार विनर है ये वाला हमारा हेलीकॉप्टर। वाओ, ये वाले हेलीकॉप्टर ने सबसे ज्यादा नुकसान किया। बाय, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें। बाय बाय दोस्तों।